नमस्ते दोस्तों। आज हम कार के अंदर जो स्टार्टिंग सर्किट होती है और चार्जिंग सर्किट होती है वो कैसे काम करती है वो एक बेसिक एग्जांपल से समझेंगे। उसके लिए हम वायरिंग डायग्राम का इस्तेमाल करेंगे। आइए देखते हैं। मैंने यहाँ पे 12 वोल्ट की बैटरी ली हुई है। उसका ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये नेगेटिव टर्मिनल है। यहाँ पे मैंने ये जो स्टार्टर मोटर का सोलेनोइड होता है और ये जो स्टार्टर मोटर होती है वो बताया है। स्टार्टर मोटर की जो सोलेनोइड होती है उसके ऊपर 3 टर्मिनल होते हैं। जो 12 वोल्ट की बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल रहता है वो सोलेनोइड के ऊपर जो ये बी टर्मिनल होता है वहां पे लगता है। यहाँ पे एस टर्मिनल है और यहाँ पे एम टर्मिनल है। ये एम टर्मिनल से जो हमारा बैटरी का करंट होगा वो मोटर में जाएगा। इसके बाद बैटरी का ये वोल्टेज यहाँ पे सोलेनोइड को मिला बी टर्मिनल के ऊपर, यहाँ से फिर जाएगा एम्पियर मीटर पे। यहाँ पे मैंने एम्पियर मीटर अभी बताया है। सोलेनोइड के ऊपर जो बी टर्मिनल पे बैटरी का जो डायरेक्ट कनेक्शन होता था वहां से ही एम्पियर मीटर में जाएगा इस तरह से। एम्पियर मीटर में जब करंट जाएगा तो उसके बाद वो करंट आएगा इग्निशन स्विच में। तो यहाँ पे मैंने 3 टर्मिनल वाला स्विच ड्रॉ किया है। तो एम्पियर मीटर में से जो करंट था वो स्विच के पहले टर्मिनल पे आएगा इस तरह से। तो आप देख सकते हो बैटरी का जो 12 वोल्ट था वो पहले गया सोलेनोइड के बी टर्मिनल पे, वहां से गया एम्पियर मीटर में और वहां से गया स्विच में। जब हम इग्निशन ऑन करेंगे तो 1 नंबर के टर्मिनल से करंट जाएगा 2 नंबर के टर्मिनल पे। अब वो कैसे काम करता है वो देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने अभी अल्टरनेटर बताया है। तो वहां पे एक टर्मिनल होगा इग्निशन का
जब हम इग्निशन ऑन करेंगे तो स्विच के 1 नंबर के टर्मिनल से 2 नंबर के टर्मिनल पर करंट जाएगा और वहां से जाएगा इग्निशन में। जो अल्टरनेटर के इग्निशन टर्मिनल पे जाएगा तो उसी की वजह से क्या होगा कि जो अंदर रोटर होगा वहां उसके फील्ड के अंदर करंट जाएगा और वो इलेक्ट्रोमैग्नेट बनेगा। और वो करंट कहां से बाहर निकलेगा, बॉडी के साथ अर्थ होगा। अब इसी के साथ जो वार्निंग लैंप होता है तो उसका कनेक्शन भी इस हिसाब से होता है कि यहां से जब हम इग्निशन ऑन करते हैं तब क्या होगा, जो बैटरी का करंट होगा वो यहां से 2 नंबर के टर्मिनल से स्विच के इस वायर से होते हुए वार्निंग लैंप में जाएगा और यहां से क्या होगा कि उसको नेगेटिव मिलता रहेगा। उसी की वजह से क्या होगा कि वार्निंग लैंप जलता रहेगा। ये वार्निंग लैंप का टर्मिनल है। और जब हम इंजन स्टार्ट करते हैं तब क्या होगा, जो ये करंट था वो तीसरे नंबर के टर्मिनल के ऊपर आएगा। अब ये तीसरे नंबर का जो टर्मिनल है स्विच के ऊपर, तो वहां से करंट कहाँ जाएगा, जो स्टार्टर मोटर की सोलेनॉइड थी उसके एस टर्मिनल पे जाएगा। जिसी की वजह से क्या होगा कि ये जो स्विच थी वो ऑपरेट हो जाएगी। सोलेनॉइड अंदर की तरफ खींचेगा उसको पावर मिलते ही, करंट मिलते ही, और वो स्विच अंदर की तरफ होगी जिससे क्या बैटरी का बी टर्मिनल और एम टर्मिनल एक दूसरे के कांटेक्ट में आ जाएगा और जिसकी वजह से क्या होगा, स्टार्टर मोटर घूमने लगेगी। और जैसे ही स्टार्टर मोटर घूमने लगेगी और इंजन हमारा ऑन हो जाएगा, इसी की वजह से क्या होगा, अल्टरनेटर के ऊपर बी टर्मिनल होगा। अल्टरनेटर के ऊपर बी टर्मिनल होगा कि जहां से हमें वोल्टेज मिलना स्टार्ट हो जाएगा और वो वोल्टेज क्या करेगा, बैटरी को चार्ज करेगा। लेकिन क्या होगा, उसका कनेक्शन डायरेक्ट बैटरी में नहीं जाएगा, लेकिन वो एम्पियर मीटर में होते हुए सोलेनॉइड के बी टर्मिनल पे होते हुए फिर बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पे जाएगा। इस तरह से अल्टरनेटर से जो वोल्टेज आएगा उसको रेगुलेट करने के लिए एक और टर्मिनल होगा। वो डायरेक्ट बैटरी के साथ कनेक्टेड होगा, एस टर्मिनल, सेंस।
तो दोस्तों फिर एक बार रिपीट करते हैं कि बैटरी में से करंट जाएगा सोलेनॉइड के ऊपर, सोलेनॉइड में से एम्पियर मीटर में, और स्विच के 1 नंबर टर्मिनल पे आएगा। जैसे ही हम इग्निशन ऑन करेंगे तो करंट होगा वो 2 नंबर के टर्मिनल पे जाएगा, वहां से आएगा जो अल्टरनेटर की फील्ड वाइंडिंग होगी उसके अंदर, और वहां से बॉडी अर्थ हो जाएगा, मतलब सर्किट पूरी हो जाएगी, और जो अंदर का रोटर होगा वो इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। अभी इस सर्किट में क्या हुआ कि बैटरी में से करंट गया, जिसकी वजह से क्या होगा कि बैटरी का इस्तेमाल होने के कारण एम्पियर मीटर में नेगेटिव साइड दिखाएगा हमें करंट। अब जैसे ही इंजन स्टार्ट हो जाएगा तो अल्टरनेटर क्या करेगा, वोल्टेज सप्लाई कर देना चालू कर देगा। तो अल्टरनेटर के बी टर्मिनल से होते हुए एम्पियर मीटर के इस टर्मिनल पे आएगा। तो यहाँ से क्या होगा कि वो जो अल्टरनेटर की फील्ड वाइंडिंग थी तो उसको भी करंट देगा, और यहाँ से एम्पियर मीटर में से सोलेनॉइड में होते हुए वो कहाँ जाएगा, बैटरी में, और बैटरी को चार्ज करता रहेगा। तो ये थी एकदम सिंपल स्टार्टिंग सर्किट और चार्जिंग सर्किट। आशा रखता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।